है। मैं शिवपुर में रहती हूँ, डिग्री कॉलेज रोड पे बैम्बू कैफे के बगल में। अपने एंड से मेरे साथ जितना भी होता है मैं एनिमल्स को खिलाती हूँ खाना। नंदी हैं, बर्ड्स हैं, मेरे डॉग्स हैं। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कोटद्वार में एक ऐसा ग्रुप बने जो जेन्युइनली एनवायरनमेंट और एनिमल्स के लिए कुछ करना चाहते हो, वो मुझसे जुड़े। इसमें देखिए, मैं पहले बता दूं कि कोई डोनेशन या किसी तरह की कोई भी बात नहीं है। मैं ये चाहती हूँ, जैसे मैं अपने एंड से कुछ जानवरों को खिलाती हूँ, लेकिन कभी कभी क्या होता है, क्रुएलिटी होती है जिसमें हमें यूनिटी की जरूरत पड़ती है, या स्टरलाइजेशन है, जैसे नगर निगम कोई काम नहीं कर रहा है। जब भी मैं जाती हूँ उनसे बात करने के लिए, तो वो सीधे बोल देते हैं कि हमारे पास तो कुछ है ही नहीं सुविधा, हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे हैं एरियाज, कुछ हैं ऐसे टॉपिक्स जिनमें सपोर्ट चाहिए मुझे लोगों का। मैं अकेले, मेरी छोटी बेटी है, मैं अकेले जाके ना तो कहीं कुछ कर पाती हूँ, है ना, मेरे पास उतना टाइम नहीं होता। कुछ लोग अगर आपस में जुड़ेंगे तो मैं ज्यादा उस काम को कर सकती हूँ, ज्यादा उस चीज को फैला सकती हूँ, है ना, अवेयरनेस भी फैलेगी। क्योंकि मेरे पास बहुत नॉलेज है, मैं 6 साल से इस चीज में हूँ। मैं चाहती हूँ अगर आपको कहीं कोई घायल जानवर दिखता है या कोई क्रुएल्टी होते हुए दिखती है, या आप चाहते हैं उसकी मदद करना या दवाई देना, आपको कभी कोई सलाह की जरूरत है या कोई चोट दिखी है, आपको कोई दवाई समझ में नहीं आ रहा, मुझे कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, तो मैं उसमें पूरी आपकी हेल्प करूंगी। और किसी भी तरह से अगर कहीं क्रुएल्टी है, मुझे तो आप जब भी बुलाएंगे मैं अवेलेबल हो जाऊंगी। लेकिन मैं चाहती हूँ कभी मेरे भी आसपास हो तो लोग आ सकें, मेरे से जुड़ सकें। इसके लिए मैं एक ग्रुप बनाना चाहती हूँ, ये मेरा मोटिव है। तो अभी मैं मैम से मिल चुका हूँ और बहुत अच्छा लगा मैं आपसे मिलके। थैंक यू। सेम हियर। हाँ, जो काम आप कर रहे हो, मतलब मैं अभी तक तो सिर्फ इंस्टाग्राम और यूट्यूब में देखता था ये जो वीडियोस आती हैं कि सब डॉग को खिला रहे हैं, कोई दिक्कत हो रही है उसे तो उसकी केयर कर रहे हैं। क्योंकि मैं जिस एनवायरनमेंट में रहता हूँ वहाँ बहुत कम डॉग हैं, पर ये मेरे को आपकी चीज़ अच्छी लगी कि जैसे आप अगर किसी डॉग के केयर कर रही हो या कोई गाय है उसकी केयर कर रहे हो, तो आप उसके लिए कोई डोनेशन नहीं मांग रहे। मैं उसके अगेंस्ट हूँ। हाँ, क्योंकि इंस्टाग्राम में मैंने देखा है ना, यही चल रहा है आजकल। यही चल रहा है। हर कोई डॉग की केयर करता है, दिखाता है पूरा कि उसको यहाँ से उठा के वहाँ ले जा रहे हैं, वहाँ से उठा के यहाँ, फिर कि आप इसका डोनेशन करें। मेरे एक पॉइंट में बोलना, अब मैं सोच रहा था आप भी यही बोलोगे। मेरा मोटिव है, पर बड़ा अच्छा लगा मेरे को सुन के कि डोनेशन नहीं मांग रहे आप। नहीं, मेरा मोटिव ये है कि चाहे आप मेरे ये अवेयरनेस फैलानी है कि चाहे सुयस के पास अगर आज की डेट में 10,000 रुपए ना, तो मैं ये चाहती हूँ सुयस 100 रुपए का खिलाना शुरू कर दे, रादर देन कि मैं ही 500 कुत्ते अगर मेरे अराउंड है तो मैं ही खिलाने लग जाऊँ। क्योंकि वो नहीं, अक्ल को मैं मर जाऊँ तो 500 को कम खिलाए नहीं ना। तो मोटिव ये होना चाहिए, मैं अपने घर के अगर 2 खिला रही हूँ तो 2 आप खिला दो, 2 आप खिला दो, तो उसी का अवेयरनेस फैलती है ना, और अच्छा भी लगता है। वो आपके घर को भी प्रोटेक्ट करते हैं। यहाँ मैं जहाँ रहती हूँ यहाँ पे लेपर्ड आते हैं, पता है, बाघ आते रहते हैं, मेरे घर कई बार देखे, हाथी देखे, पता नहीं क्या क्या आता रहता है यहाँ पे। लेकिन वो कौन, इन 2 बच्चों की वजह से मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये वहाँ दुकान से लेके वहाँ तक सबकी सिक्योरिटी करते हैं, लेकिन लोग सोचते नहीं इनके बारे में। सही बात है। आपको मालूम नहीं, बाघ ने वहाँ फाल मार दी थी, ये सामने बच्चा उसके खड़ा था, और दोनों दुकानें, वो भैया उनको 5 रुपए का बिस्किट तब से डालने लग गए। अच्छा, रियली कोई एक जिम्मेदारी, मतलब तो फिर ऑब्वियसली मांगेंगे ना डोनेशन। अब भाई 10 हो गए, 5 हो गए, अब और 2 मुझे पैसे नहीं, डोनेशन तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, देनी भी नहीं चाहिए। मैं कह रही हूँ कोई देता भी ना खाना खिलाने के लिए तो देना भी मत। और दूसरा, अगर आपके आसपास कोई है और आपको लगता है वो जेन्युइनली ट्रीटमेंट कर रहा है, जिसे आप आंखों से देख रहे हो, ट्रीटमेंट के लिए दे सकते हो, क्योंकि ट्रीटमेंट सही में कॉस्टली होता है, हर कोई अफोर्ड नहीं। मान लो मर रहा है कोई, मैं चाहूँ उसकी मदद करना, नहीं कर पा रही हूँ, तो उसमें अगर आप दे देते हो तो ये आपकी बस दया है, और वो भी जानते हो तब। ये नहीं कि मतलब किसी ने वीडियो इमोशनल से डाली, अब मुझे पैसे दे दो, इसकी आंख निकल आए, प्लीज डोंट ट्रस्ट, क्योंकि ट्रस्ट नहीं कर सकते आज के टाइम। सही बात है, आजकल तो कुछ पता नहीं चलता, फेक वीडियो बना दे, पता नहीं क्या इमोशंस के साथ खेलते हैं। बहुत ज्यादा। एक बार अपना वाला डॉग दिखा दो आप, क्या नाम है उसका? मेरी बच्ची बहुत मरते मरते बच्ची थी, ये बच्ची आई थी डेजी का, ये देखो, अरे बाप रे, डेजी सेट, डेजी सेट। ये लैब्राडोर है ना? ये मेरी बेटी है, 2nd नंबर की। फर्स्ट नंबर की कहाँ? 1st नंबर के अंदर है प्राची। अच्छा, प्राची की बात कर रहे हो आप? हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ये 2nd है, और वो जो छोटी वाली है ना 3rd। मैं तो कंफ्यूज हो गया था 2 मिनट के लिए। हाँ। मैं इसलिए दिखाना चाहती हूँ ना, क्योंकि उस छोटी की वजह से मुझे थोड़ा इसमें ना, मैं जितना टाइम देती हूँ ना अपने ना, मैं नहीं दे पाती। अच्छा, हाय कृतिका, हाय करो, बाय करो, बाय हाय, जय कर दो। अच्छा, जय कर दो, सबको जय। और दूसरा, अभी गर्मियों में मैं चाहती हूँ कि ना नजीबाबाद से बर्तन आएंगे, तो मैं नहीं जा पा रही हूँ बर्तन लेने भी। मैं चाहती हूँ 2-3 जगह ना मैं पानी के बर्तन रखवाऊँ सीमेंटेड। अच्छा, मैं उसके लिए खुद सेविंग करती हूँ एवरी ईयर 2 टाइम्स।
मतलब अपने घर के मैं आसपास saving या करती हूँ। कहीं भी कोटद्वार में? कहीं भी, अच्छा, जहाँ पे अच्छा। भी कोई दयालु आदमी उसे भरने के लिए तैयार हो जाए। हाँ, आप किसी से बात करोगे हाँ। कि इसको भर देना बस 2-3 टाइम लोगों को पे? मैंने दिए हुए हैं अच्छा। जौनपुर की तरफ, तो अरे वो वाह। रख रहे हैं, तो गाय भी पी लेंगी उनसे। अभी तो मैंने छोटे बर्तन लिए, छोटी बाल्टी दी है, तो मैं सेविंग कर करके अपने हिसाब से चीजें करती हूँ। मैं उसमें बिलीव नहीं करती हूँ कि ये डोनेशन मांगो। हाँ। अगर इसके सामने अभी मैं बर्फी को रख दूंगा ना, छुप जाएगा मतलब इसके पीछे वो। अरे बिल्कुल, और इसको देख के सब बहुत कमजोर हो रखा है वो अभी। जब तो बाबू आप भी हो थोड़ा जाता है उसकी ना वो एक बार- करना ना, एक बार बताना मेरे को क्या डाइट वाइट। बिल्कुल, अभी कम से कम 1 वीक तक ना, कम से कम 1 वीक तक लाइट फूड ही देना, हाँ। हार्ड मत देना कुछ। और कर्ड जितना खाएगी ना, खट्टी मत देना, फ्रेश देना। जितनी खाओगे उतनी जल्दी उसकी देना फास्ट रिकवरी होगी। अच्छा। पानी अभी 1 बूंद